तू ट्रैक्टर लेके जा रहा है कि मेरे साथ खेत चल रहा है बोझा बांधने? साला इतना सारा डीजल डाला है, मेरे को लगता है इसका रात भर की पिसाई होगी। उससे अच्छा मैं बोझा बांधने चले जाऊंगा। ज्यादा तो बोझा हम करता हूँ, बोझा बांधने चले जाता हूँ। नहीं, मैं ट्रैक्टर लेके नहीं जाता, मैं तेरे साथ बोझा बांधने आ रहा हूँ। यहाँ खेत में मांदी बैठने आया, बोझे डुबाने लगना या क्या 10 बोझा है कि लाया था? यहाँ कितने बोझा है यहाँ? बोझे डुबाने लगते को ट्रैक्टर लेके जा बोला तो उसमें भी नहीं गया तू? नहीं तो मैं घर जा रहा हूँ, मैं ट्रैक्टर लेके चले जाऊंगा, मैं नहीं डुबा सकता इतने बोझा। ट्रैक्टर क्या घर पे तेरा बाप ने रखा होगा? तो मैं क्या करूँ? तो इतने बोझा है, मैं नहीं डुबाता। तेरा रात का जुगाड़ कर दूंगा, तू चल डुबाने लग। देखता हूँ, बोझा तो डुबा रहा हूँ मैं। चल चल डुबार। तेरे को बोल दिया ना, तू करूंगा या नहीं करूंगा तेरा काम।